हेलो मेडिकोज, मैं हूं क्लिनिकल एग्जामिनेशन की सबसे बेसिक और इम्पोर्टेंट डायग्नोस्टिक टूल। आप कमेंट करके बताना मेरा नाम क्या है। मेरा यूज ऑस्कल्टेशन के लिए किया जाता है। कार्डियक एग्जामिनेशन में मैं हार्ट साउंड्स जैसे S1, S2, मर्मर्स और एब्नॉर्मल हार्ट रिदम्स आइडेंटिफाई करने में मदद करता हूं। रेस्पिरेटरी सिस्टम में मेरे जरिए वीज, क्रैकल्स, क्रेपिटेशंस और एयर एंट्री असेस की जाती है। ब्लड प्रेशर रिकॉर्डिंग के दौरान कोरटकॉफ साउंड सुनने के लिए भी मेरी जरूरत पड़ती है। मैं बावल साउंड्स असेस करके एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में भी मदद करता हूं। एक स्किल्ड डॉक्टर सिर्फ मुझे यूज करके पेशेंट की कंडीशन के बारे में बहुत कुछ अंदाजा लगा सकता है।